और बात मध्य प्रदेश की। मध्य प्रदेश में जानलेवा कफ सिरप से अब तक 20 बच्चों की मौत हो गई है। वहीं अभी भी 10 बच्चों का नागपुर में इलाज जारी है। इन 4 तस्वीरों में समझिए कफ सिरप मौत और एक्शन का पूरा मामला, जिसमें पहली तस्वीर गिरफ्तार किए गए डॉक्टर के विरोध की है। तस्वीर आप देखिए किस तरह जब डॉक्टर की गिरफ्तारी हुई, डॉक्टर को जेल के अंदर डाल दिया गया, तो बाहर आईएमए के जो डॉक्टर्स है वो विरोध कर रहे हैं। आईएमए के डॉक्टर्स की गिरफ्तारी का विरोध करते हुए देखिए हड़ताल शुरू कर दी है। दूसरी तस्वीर पर आशा की, जहां कफ सिरप से बच्चों की मौत के बाद स्पेशल टीम पहुंची हुई है और मामले की जांच कर रही है। इसके साथ ही तीसरी तस्वीर नागपुर की दिखा रहे हैं आपको, जहां अभी भी देखिए 10 बच्चों का उपचार जारी है, इलाज चल रहा है। सीएम के निर्देश पर डिप्टी सीएम राजेंद्र शुक्ल ने नागपुर पहुंचकर परिजनों से मुलाकात की। डॉक्टर को बच्चों के सर्वोत्तम इलाज के निर्देश दिए। यहां भर्ती सभी बच्चों के इलाज का खर्च सरकार उठाएगी। जहरीले कफ सिरप सामने आने के बाद सीएम ने सख्त रुख अपनाया, जिसके बाद छिंदवाड़ा के साथ साथ पूरे मध्य प्रदेश में छापेमारी की जा रही है। आपको बता दें, सीएम डॉक्टर मोहन यादव ने